हेलो गाइस, सुबह के 7 बज चुके हैं और हम निकलने वाले हैं धारनी से चिकaldhara। आज का व्लॉग यही रहेगा और जो भी है आपको देखने के मिलेंगे। जो रोड है, जो इसके घाट वाला रास्ता है, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है और भरपूर घना दाट जंगल भी है। आपको यहाँ सभी देखने को मिलेंगे, तो देखिएगा ज़रूर हमारा वीडियो आखिर तक। तो गाइस, आप देख सकते हैं कि कितने घना दाट जंगल है। यहाँ के जो नेचुरल घाट के नाम से जाने जाते हैं। आगे है हमारे जो हारीसाल गांव चेक पोस्ट है। यहाँ पर जो ट्रकों की चेकिंग होते हैं, क्या क्या माल वगैरह सप्लाई करते हैं, जो भी है। आप देख सकते हैं यहाँ के जो ब्यूटीफुल नदी है, ये जो हमारे पीछे है, बहुत बेहद खूबसूरत
आप जब भी आएंगे तो यहाँ जो सीन है ज़रूर देखिएगा। बहुत ही खूबसूरत नदी है जो कि आपको देखने को मिलेगा हरिसाल और टेमाडो के बीच में। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने बेहतरीन नज़ारा है, बेहद खूबसूरत और ज़बरदस्त, जो आपको सिर्फ मेलघाट में देखने को मिलेंगे और कहीं नहीं मिलेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हम फाइनली पहुँच चुके हैं जहाँ हमें जाना है, और आप देख सकते हैं धुआं जो कि बहुत ज़बरदस्त गिर रही है और बहुत ठंडी भी हवा चल रही है और बेहद खूबसूरत नज़ारा है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आगे के रोड भी नहीं दिख रहे हैं, यहाँ तक कि जो आगे से जो गाड़ी आने वाली है गाड़ी भी नहीं दिख रही है। तो देखिएगा बहुत ही खतरनाक धुआं गिर रहे हैं। ऐसा नज़ारा सिर्फ आपको मेलघाट में देखने को मिलेंगे। तो हमारे साथ इसी तरह वीडियो पर बने रहिएगा। और आप यहाँ देख सकते हैं तो गाइस इसी तरह हमारे साथ वीडियो पर बने रहे। इसी तरह वीडियो देखने के लिए बहुत ही बढ़िया नज़ारा है। देख सकते हैं धुआं ही धुआं पड़े हैं। हम यहाँ दरगाह पर आ चुके हैं। जैसे कि आप दरगाह देख सकते हैं, दरगाह हजरत सैयद सलार मोइनुद्दीन इस्तिराहा है, जो आपको देखने को मिलेंगे घाटंग से 200 मीटर की दूरी पर है। और आप देख सकते हैं आज के जो दिन में है धुआं पड़े हुए हैं। जैसे कि अभी 10:30 बज चुके हैं और आप देख सकते हैं गाड़ी यहाँ से चालू है, सिर्फ लाइट चालू करनी पड़ती है ऐसे टाइम पर, क्योंकि जो आगे के इंसान है वो तो दिख नहीं सकते, इसलिए सेफ्टी के लिए लाइट चालू करना जरूरी है ऐसे टाइम पर जबकि धुआं गिरे। तो हम देखते हैं ऊपर जाके ऊपर का क्या नज़ारा है। बहुत ही खतरनाक रास्ता है और
हैं धबधबा देखने, तो वीडियो को देखिएगा जरूर। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। देखिएगा रोड कितना खतरनाक लगता है। तो गाइस हम महा धबधबा देखने जा रहे हैं आज। बहुत ही खतरनाक रास्ता है, पत्थर से भरे हुए और चट्टी दिखे। और आगे जा।